मैं जानता हूँ कि जब भी आपको हिचकी आती है तो आप भी यही सोचते हो कि ना आपको कोई याद कर रहा है, पर सॉरी टू से आपको कोई भी याद नहीं कर रहा है। ये हमारे डायफ्रेम नामक मांसपेशी के सिकुड़ने से होता है। इसकी वजह कई हो सकती है, जल्दी जल्दी खाना खाना या ठंडा गर्म खाना खाना साथ में खाना, या फिर पानी की कमी। कोई याद कर रहा है वाली बात पुरानी कहानियों से आई है, ताकि लोग इसको मजाक लें और हल्के फुल्के मूड में लें। तो अगली बार जब भी हिचकी आए तो पानी पिए और चैन की सांस लें, क्योंकि हिचकी का इलाज पानी है, किसी की याद नहीं। अब मानना या ना मानना आपके ऊपर है, मैंने तो आपको साइंटिफिक रीजन बता दिया।